रोजगार की मांग नू लेके संघर्ष कर रहे बेरोजगार टीटीटी टेट पास अध्यापक आज चुप चुपीते प्रशासन नू भुलेखा पाउंदे होए सिसवा फार्म हाउस कोल पहुंचे, जिथे अज तक मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ते प्रशासन तो बिना परिंदा भी पर नहीं मार सकता। उथे बेरोजगार अध्यापकों ने सैकड़िया की गिनती विच पहुंच के प्रशासन नू भाजड़ा पवा दित्तियां। जदों बेरोजगार अध्यापक शांतमई तरीके नाल सिसवा फार्म हाउस के बाहर बैठे सन, ता पुलिस प्रशासन वालों भारी पुलिस बल बुलाया गया ते बेरोजगार अध्यापकों दीआं मंगां मन्नण दी बजाए पुलिस प्रशासन वालों जबरी खिच तू करदे होए 100 तो वध बेरोजगार अध्यापकों नूं गिरफ्तार किया गया। इस दौरान मंगल मानसा ते मनोज फिरोजपुर बेहोश तक हो गए। बेरोजगार अध्यापकों नूं पुरश पुलिस मुलाजमां वालों जबरी घड़ीसते हुए गिरफ्तार किया गया, जिस तों बाद गिरफ्तार करके बेरोजगार अध्यापकों नूं मुल्लापुर दे कड़ुआ थाने लिजाया गया। इस मौके आगुआ ने चेतावनी दिंदे हुए कहा कि जेकर बेरोजगार अध्यापकों दीआं मंगां जल्द हल नहीं कीतीआं गईआं तां आउण वाले समें च होर तिखा संघर्ष किया जाएगा, जिस दी जिम्मेवारी पंजाब सरकार दे प्रशासन दी होएगी। ਕੀ ਨੇ ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰ ETT ਟੈਟ ਪਾਸ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਆ। 10,000 ETT ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀਆਂ ਅਸਾਮੀਆਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਦਾ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। 2,364 ETT ਦੀਆਂ ਅਸਾਮੀਆਂ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ETT ਟੈਟ ਪਾਸ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਵਿਚਾਰਿਆ ਜਾਵੇ। ਸਿੱਖਿਆ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਰ ਤੇ ਵਲੰਟੀਅਰਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਵਾਧੂ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਹਟਾਈ ਜਾਏ। ਉਚੇਰੀ ਯੋਗਤਾ ਦੇ ਨੰਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਹਟਾਈ ਜਾਏ। ਉਮਰ ਹੱਦ ਵਿੱਚ ਛੋੜ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਪੰਜਾਬ ਸਕੂਲ ਸਿੱਖਿਆ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਪ੍ਰੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਤੋਂ 12ਵੀਂ ਤੱਕ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ ਯੋਜਨਾਬੰਦੀ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਸੁਧਾਰ ਲਿਆਉਣ ਦੇ ਲਈ 1 ਅਤੇ 2 ਜੁਲਾਈ 2021 ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਪੇ ਅਧਿਆਪਕ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕਰਨ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਸਕੂਲ ਸਿੱਖਿਆ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਇੱਕ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਡਾਇਰੈਕਟਰ SCERT ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਪੱਤਰ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਦੌਰਾਨ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਤਾਂ ਜੋ ਗਰਮੀਆਂ ਦੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰਤਾ ਹੋਰ ਵੀ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਣਾਈ ਜਾ ਸਕੇ। ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਦਰਜਾਬੰਦੀ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਸਥਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਬਾਰੇ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਦੌਰਾਨ ਮਾਪਿਆਂ ਅਤੇ ਪਤਵੰਤੇ ਸੱਜਣਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣੂ ਕਰਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਤਾਂ ਜੋ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਵੱਧ ਸਕੇ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕਰਾਉਣ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ COVID-19 ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਨ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਕਲੇਸ਼ ਦਰਮਿਆਨ ਸਾਬਕਾ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਹਾਈ ਕਮਾਨ ਦਾ ਬੁਲਾਵਾ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਮੰਗਲਵਾਰ ਨੂੰ ਕਾਂਗਰਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਅਤੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨਗੇ। ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਕਾਂਗਰਸ ਹਾਈ ਕਮਾਨ ਦੇ ਬੁਲਾਵੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਹਲਚਲ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਧਿਰਾਂ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਟਿੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਸਿਆਸੀ ਮਾਹਿਰਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਹਾਈ ਕਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੌਂਪੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਪਟਿਆਲਾ ਵਿੱਚ ਡੇਰੇ ਲਗਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸੰਭਵ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਹਾਈ ਕਮਾਨ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਕਲੇਸ਼ ਠਲ ਜਾਵੇਗਾ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿੱਥੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਸੌਂਪਣ ਦਾ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਬੀਤੇ 5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ NDPS ਐਕਟ ਦੇ ਤਹਿਤ 177 ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਰਜ ਕਰਦੇ ਹੋਏ 244 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਆਬਕਾਰੀ ਐਕਟ ਦੇ ਤਹਿਤ ਪੁਲਿਸ ਨੇ 95 ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਰਜ ਕਰਕੇ 116 ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ 10 ਭਗੌੜੇ ਅਤੇ 54 ਐਬਸਕਾਊਂਡਰ ਫੜਨ ਵਿੱਚ ਸਫਲਤਾ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ SSP ਭਾਗੀਰਥ ਸਿੰਘ ਮੀਨਾ ਨੇ ਆਯੋਜਿਤ ਪੱਤਰਕਾਰ ਸੰਮੇਲਨ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਾਲ 27 ਜਨਵਰੀ ਤੋਂ 26 ਜੂਨ ਤੱਕ ਪੁਲਿਸ ਨੇ 37 ਕਿਲੋ 706 ਗ੍ਰਾਮ ਹੈਰੋਇਨ, 9 ਕਿਲੋ 584 ਗ੍ਰਾਮ ਅਫੀਮ, 106 ਕਿਲੋ ਪੋਸਤ, 3,33,950 ਨਸ਼ੀਲੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ, 14,95,150 ਰੁਪਏ ਦੀ ਡਰੱਗ ਮਨੀ, 1,724 ਲੀਟਰ 918 ਮਿਲੀ ਲੀਟਰ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਸ਼ਰਾਬ, 27 ਲੀਟਰ ਠੇਕਾ ਸ਼ਰਾਬ, 1,70,015 ਲੀਟਰ ਲਾਨ ਅਤੇ 7 ਚਾਲੂ ਭੱਠੀਆਂ ਫੜਨ ਵਿੱਚ ਸਫਲਤਾ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਵਿੱਚ ਸਮਾਜ ਵਿਰੋਧੀ ਅੰਸਰਾਂ ਨੂੰ ਨੱਥ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਿਕੰਜਾ ਕੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ 27 ਜਨਵਰੀ 2021 ਨੂੰ
फिरोजपुर एसएसपी बतौर चार संभाले, ऐसी टोटल मैंने 5 महीने हो गए हैं इतने। तो मैं 5 महीने में एनडीपीएस के दौरान जो जो रिकवरी की थी वो थोड़े नाल साझा करना चाहता हूँ। असी 5 महीने के बीच एनडीपीएस एक्ट के तहत 177 एफआईआर लॉन्च की हैगी और टोटल 244 व्यक्तियों असी गिरफ्तार किया हैगा। असी अगर बरामदगी की बात करें एनडीपीएस एक्ट के तहत टोटल 37 किलो 706 ग्राम हैरोइन असी रिकवर की है, जिसकी इंटरनेशनल मार्केट वैल्यू तकरीबन 190 करोड़ के आसपास बनती हैगी। अफीम 9 किलो 584 ग्राम असी रिकवर किया है। पोस्ट 106 किलोग्राम 333,950 नशीली गोलियां असी रिकवर की हैगी और 14,95,150 रुपये की ड्रग मनी असी रिकवर की हैगी। अगर असी एक्साइज एक्ट के तहत दर्ज मुकदमे की गल करें तो टोटल 95 मुकदमे असी दर्ज किए हैं, 116 दोषियों गिरफ्तार किया है। असी जो लास्ट में 15 जून से 26 जून तक जो ड्रग डे वीक मनाया गया सी उधर भी टोटल 37 मुकदमे दर्ज करके 48 व्यक्तियों ने असी गिरफ्तार किया है। 26 जून को असी इंटरनेशनल ड्रग डे के उपलक्ष्य के फिरोजपुर शहर में एक साइकिल रैली कढ़ी सी ताकि लोगों को नशे के खिलाफ अवेयर किया जा सके। शहर के अलावा बाकी वक् वक् थावों पर भी असी सैमीनार आयोजित किए गए सी जो साढ़े डिस्ट्रिक्ट हॉटस्पॉट है ड्रग के रिगार्डिंग। उत्थे असी एसपी और डीएसपी साहिबानों की विशेष टीम बना के उत्थे सर्च ऑपरेशन कंडक्ट करवाया सी। साढ़े जो माल थाने के एनडीपीएस का माल मुकदमा पड़ा है उसमें तलब कराने के वास्ते भी मैं विशेष मुहिम चलाई हैगी। 353 जो एफआईआर है उन्होंने माल असी तलब करवाया, उसके 56 kg हैरोइन, 993 किलो कोस, 3 किलो 975 ग्राम नशीला पाउडर और 292,758 नशीली गोलियां असी तलब करवाने दे विच कामयाब हुए हैं। कांग्रेस नेता शशि थरूर दी प्रधानगी वाली सूचना तकनीकी ते संसद दी स्थाई कमेटी ने फेसबुक इंडिया ते गूगल इंडिया नू तलब कीता है। संसद दी स्थाई कमेटी मंगलवार नू फेसबुक ते गूगल दे नाल इक बैठक करन वाली है। बैठक नागरिकां दे अधिकारां दी रक्षा ते सोशल मीडिया अते ऑनलाइन समाचार मीडिया प्लेटफॉर्म दी दुरवरतों दे मुद्दे ते चर्चा लई सद्दी गई है। ए बैठक मंगलवार शाम 4 बजे होएगी। संसद भवन विच कमेटी दे मैंबरां, सूचना अते तकनीकी मंत्रालय दे अधिकारियां अते फेसबुक अते गूगल दे नुमाइंदियां दी हाजिरी विच बैठक होएगी। कांग्रेस नेता अते संसद मैंबर शशि थरूर इस कमेटी दे प्रधान ने। इस कमेटी विच कई पार्टियां दे संसद मैंबर शामिल ने। तरन तारण पहुंचे पंजाब दे डीजीपी दिनकर गुप्ता ने वड्डा दावा करदियां कहा कि पंजाब च सरगर्म सारे ही गैंगस्टर या तां गिरफ्तार किए जा चुके ने या एनकाउंटर दे विच मारे गए ने। इस तो अलावा उन्होंने दस्या कि पंजाब पुलिस च मुलाजमा दी घाट दे मद्देनजर 10,000 पुलिस मुलाजमा दी वख-वख अहुदियां ते भर्ती की जा रही है। डीजीपी दिनकर गुप्ता अज तरन तारण च बनाए गए आधुनिक जिम अते खेड मैदान दा उद्घाटन करन उचेचे तौर ते पहुंचे सन। इस मौके उन्होंने पंजाब पुलिस विच वधिया सेवावां निभाउण वाले पुलिस मुलाजमान नूं सन्मानित भी कीता। शुरू हुई है तरन तारण आके एक इंटेग्रेटेड स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाया है एसएसपी तरन तारण ने, हमारे डीआईजी फिरोजपुर हैं हरदयाल मान जी, उन्होंने बनाया है। बहुत अच्छी ये एक योगदान है, बहुत अच्छा काम किया है। एक बहुत अच्छी फैसिलिटी जो शहर के लोगों के भी काम आएगी, हमारे पुलिस अफसरों के तो काम आएगी ही। मैंने ये ऐलान किया है कि जो शहर के पिंडां दे अपने तरन तारण शहर के लोग हैं वो भी इन इस्तेमाल करन ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के काम आवे। पुलिस से हमले हो रहे हैं, लगातार हमले हो रहे हैं, उन्होंने रोकने के लिए कोई अपना स्ट्रेटजी भी नहीं? जो पुलिस पर अटैक हो रहे हैं उसको रोकने के लिए क्या? नहीं देखिए, कुछ कोई कोई इवें दे कोई चीज़ा हुई सी जड़े अटैक हुए सी थोनू थी उसके बाद पता है कि महीना भी नहीं टप्पया तो वो एक्शन होया। तो असी इतने जदों 4 साल पहला 31 ए कैटेगरी गैंगस्टर से, अज की डेट चो 31 चो कोई भी नहीं बचा होया। 20 बंदे अरैसट हो गए, 7 बंदियां दीआं मौतां हो गई, 4 बंदे ये पता लगता है कि वह बाहरले मुल्कां च चले गए हैं। सर नवजोत सिंह सिद्धू का कहना है लगभग जो प्रॉपर्टी फ्रीज जो डिस्ट्रिक्ट तरन तारण ने की है, 108 लोगों के जो है लोग जो ट्रक माफिया थे उनकी प्रॉपर्टी फ्रीज की चुकी है, सर लगता नहीं बाकी एरिया में, पंजाब में भी बाकी एरिया को ऐसा काम करना चाहिए जैसे कि
ज्यादा बिल्कुल करना चाहिए, बहुत अच्छा यहाँ काम हुआ है, हम और भी काम सब डिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, हम इसको बढ़ा रहे हैं सब जगह। सर पंजाबलिस में कमी मुलाजमों की कमी पाई जा रही है और मुलाजमों की भर्ती करनी नहीं, हम अभी बहुत मैंने अभी जिक्र किया कि असि 10,500 तो ज्यादा लोगों नो सब इंस्पेक्टर हेड कांस्टेबल कांस्टेबल्स भर्ती करन जा रहे हैं। जलंधर दे पुराना हुशियारपुर रोड ते स्थित केमिकल दी एक फैक्ट्री विच भयानक अग लग गई है। दूर दूर तक धुआं फैलिया देख के इलाके विच दहशत दा माहौल पैदा हो गया है। एसआरबी कोटिंग एंड केमिकल प्राइवेट लिमिटेड नाल चल रही उक्त फैक्ट्री विच भयानक अग लगी होण दी सूचना मिलदे ही एक दर्जन तो ज्यादा फायर ब्रिगेड दीआं गड्डियां मौके ते पहुंचियां अते अग ते काबू पाउण दा काम शुरू कर दिता गया, पर अग विच केमिकल होण कारण भारी मुशक्कत दे बावजूद फायर ब्रिगेड कर्मचारियों दे वल्लों अग ते काबू नहीं पाया जा रहा सी, जिस कारण अग लगातार फैलदी जा रही सी। सिविल अते पुलिस प्रशासन वल्लों एसडीएम तहसीलदार कनगो पटवारी डीएसपी आदमपुर अते एसएचओ पात्रा भी मौके ते पहुंचे अते अग लगन दे कारणां दी वख-वख पहलुआं तों जांच विच जुट गए।